हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको साउंड इफ़ेक्ट देने जा रहा हूँ। आपको ये साउंड को अपनी वीडियो में लगा के और अच्छा वीडियो बना सकते हैं। इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर ले। डाउनलोड करने का तरीका मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आप लिंक पर क्लिक करिए और लिंक पर क्लिक करने के बाद ये आपको इस टाइप का पेज खुलेगा। कुछ यहाँ वेट करने के लिए बोल रहा है। यहाँ पे जाके स्किप कर दीजिए। आपको इस टाइप का पेज खुल जाएगा, यहाँ से आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं।